आज हम लोग लैपटॉप 630 का रैम और हार्ड डिस्क कैसे चेंज करते हैं हम लोग को दिखाने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बैटरी को रिमूव करेंगे और स्क्रू ड्राइवर से पैनल को खोलेंगे, बैक पैनल को। बैक पैनल खोलने के बाद ये रैम स्लॉट आ गया है। फिर रैम को हम लोग निकालेंगे। फिर हार्ड डिस्क का पैनल खोलेंगे। हार्ड डिस्क का पैनल खोलने के बाद हार्ड डिस्क का स्क्रू हम लोग खोलेंगे। फिर हार्ड डिस्क को हम लोग रिमूव करेंगे। रिमूव करने के बाद अच्छी तरह से ब्रश से दोनों स्लॉट को या पैनल को साफ कर लेंगे। फिर हम लोग दूसरा हार्ड डिस्क को लगाएंगे। जिस तरह खोले थे उसी तरह हार्ड डिस्क को हम लोग बैठाएंगे, फिर फिट करेंगे। उसके बाद स्क्रू लगा के पैनल को भी हम लोग टाइट करेंगे। फिर रैम को हम लोग बैठाएंगे स्लॉट में और रैम पैनल को भी टाइट करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।